मॉर्निंग प्यारे बच्चों, आज जो हम टॉपिक करने जा रहे हैं दैट इज़ लर्निंग ऑफ साउंड्स। हम आज जो साउंड पढ़ेंगे, आपको साउंड आएगी इच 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 की। तो आप इन वर्ड्स को सुनेंगे और साउंड को पहचानेंगे और जो है अपनी वोकेबलरी में भी, अपने याददाश्त जो है उसमें भी ये वर्ड्स ऐड करने की कोशिश करेंगे। शुरू करते हैं बेटा। ये जो टॉपिक है ये क्लास फर्स्ट के लिए है। सब्जेक्ट इंग्लिश आपको पढ़ानी है सुनीता भट्ट, टीचर BPS मुत्तू सर। आइए फर्स्ट वर्ड बेटा, RICH रिच, INCH इंच, HITCH एंड में जो है हर किसी को CH लगा हुआ है, तो ये साउंड इच इच कर रहा है। रिच, इंच, हिच, HITCH हिच, PITCH पिच, WITCH विच, PING पिच, STITCH स्टिच, DITCH डिच, TORCH टॉर्च। आप जो है इसको देखते रहेंगे मैं कैसे पढ़ूंगी। कहीं पे इच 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 जो आवाज़ आ रही है। SKETCH स्केच, TOUCH टच, FETCH फेच, BACH बीच, PACH पीच, TACH टीच, CHURCH चर्च, SEARCH सर्च, BNCH बेंच, CATCH कैच, HATCH हैच, LATCH लैच, MACH मैच, PATCH पैच, WATCH वॉच, BARNCH ब्रांच, BUNC बंच, LUNCH लंच। इन्हीं वर्ड्स को है जो आप लाउडली ज़ोर ज़ोर से पढ़ के जो है इनको पढ़ेंगे, कैसे इनको पढ़ा जाता है, और अपनी वोकैबुलरी में इनको अपनी याददाश्त में ऐड करेंगे। थैंक यू, हैव अ नाइस डे।